बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब लोगों का एक मरतबा फिर हम खुशामदीद कहेंगे KMS के प्लेटफॉर्म पे। आज की डिस्कशन का जो मौजू है, जैसे कि आप सबको पता है कि मौसम सरमा की आमद है और मौसम सरमा बल्कि शुरू भी हो चुका है। इस मौसम में हमने अपने बच्चों की केयर के हवाले से वो कौन से स्टेप्स हैं कि जो हम उठाएं और वो कौन सी एहतियाती तदबीर हैं कि जिनके ऊपर अमल करके हम अपने बच्चों को किसी भी ख़तरनाक बीमारी जैसे कि नमूनिया, इस तरह की जो मौसमी बीमारियां हैं, उनसे हम अपने बच्चों को महफूज रख सकते हैं। ये जो बीमारियां हैं ये हमारे बच्चों की सेहत के ऊपर असरअंदाज ना हो और उनकी ग्रोथ को अफेक्ट ना करें। इस सिलसिले में सबसे जो पहली एहतियात है जो छोटे बच्चों के लिए है कि जैसे ही शाम होती है, शाम के वक्त हमें बच्चों को जल्दी कमरे में अंदर लेके जाना चाहिए ताकि बाहर की सर्द हवा से वो महफूज रहें। और इसी तरह जब सुबह होती है तो हमें उनको लेट बाहर निकालना चाहिए ताकि जब तक टेम्परेचर बाहर का सहन का, या जैसे कि हमारे गांव और देहात में घर खुले होते हैं, वहाँ पे जब तक टेम्परेचर ठीक ना हो जाए उस वक्त तक हमें बच्चों को अंदर ही कमरे में ही रखना चाहिए। इस हवाले से सबसे जो ज़रूरी चीज़ है, जो छोटे बच्चे हैं और फिर उनसे आगे जो मिडल एज में आ जाते हैं, तो उसमें हमें जो ग़िज़ाएँ हैं, जो खुराक है, उसमें भी जैसे कि मौसम सरमा है तो उस हवाले से हमें यखनी, सूप, अंडा, कहवा, जुशांदा, शहद, इन चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए। एक तो इन चीज़ों से नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू, इस तरह के जो सिम्टम्स आ रहे हैं उसमें बच्चे में ये सूदिंग इफ़ेक्ट देते हैं, उसको रिलीफ प्रोवाइड करते हैं, जिससे बच्चे की जो है वो नींद और जो उसका स्लीप पैटर्न है और जो उसके खाने पीने की जो हैबिट्स हैं वो नॉर्मल रहती हैं।